आज मैं अपनी वर्कशॉप में बैठ के रोजमर्रा का काम कर रहा था, तभी इतने में एक थार मेरी वर्कशॉप में एंटर होती है और उसे मेरा दोस्त चला रहा था। फिर उसके बाद मेरा दोस्त अपनी गाड़ी से उतरता है, मेरे पास आके बोलने लगता है, भाई एक हफ्ते बाद मेरे बेटे का बर्थडे है और मैं चाहता हूँ कि तू इस थार को ऐसी मॉडिफाई करे जिसे देख के वो बहुत खुश हो जाए। ये सुन के मैं उसे बोलता हूँ, भाई एक हफ्ते क्या 5 दिन के अंदर पूरा काम हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं उससे पेमेंट ले लेता हूँ। पेमेंट लेने के बाद वो तो चला गया था। फिर उसके बाद मैं गाड़ी के अंदर बैठता हूँ, उसे ड्राइव करके सीधा मैं अपने वर्क स्टेशन के अंदर ले आता हूँ। उसके बाद गूगल पे जाके मैं थोड़ी रिसर्च करता हूँ कि किस तरीके से मुझे थार को मॉडिफाई करना चाहिए। उसके बाद फिर थार पे काम शुरू होता है। हमने थार के अंदर नया स्नॉर्कर लगाया, नई ग्रिल लगाई, नई DRL LED लाइट्स लगाए, बढ़िया से नए प्रीमियम अलॉय व्हील्स लगाए। सारा काम करने के बाद हमने इसके ऊपर नया वाला पेंट भी कर दिया और अब ये पूरी तरीके से तैयार है डिलीवरी के लिए। फाइल से देखने से पहले दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना और इसका फुल वीडियो देखने के लिए पिन कमेंट चेक करो।